डॉक्टर साहब, डॉक्टर साहब, मुझे लगता है कुछ सेटिंग बिगड़ गई है। मैं दिन भर हिक हिक और चिक चिक करता हूँ। अबे तू बेबी है, नॉट अ स्कूटर। ये हिकअप्स नॉर्मल हैं, लेकिन मम्मी तो मुझे उल्टा लटका रही थी हिकअप्स भगाने के लिए। उससे तू बैटमैन बनेगा, हिकअप्स नहीं जाएंगे। तेरी टमी फुल हो जाती है, इसलिए डायफ्राम इरिटेट होता है तो हिचकी आती है और चिंग भी आ रही है। क्या मैंने ठंडा खा गया? चिल दूधू पीने वाले बेबी, तेरे नोज में फिल्टर लगा रखा है। थोड़ा डस्ट या टेम्परेचर चेंज से छिंक आती है, मतलब इम्यून सिस्टम फुल एक्टिव है। तो मतलब मुझे कुछ नहीं हुआ। हिकअप्स नॉर्मल, छींक हेल्थी। तू बेबी है, म्यूटेंट नहीं। जा आराम से दूध पी।